दोस्तों एक कॉम्बिनेशन है कफ सिरप का जिससे 141 बच्चों की मौत हो गई है दुनिया भर में। दो DCGI जो है ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया, उसने इसको लेकर एडवाइजरी जाहिर की है। तो अभी इसे देना बंद करे 4 साल से जो कम उम्र के बच्चे हैं उनको। यह कॉम्बिनेशन है क्लोरफेनिरामिन मैलेट और फेनिलफेरिन का। तो जो भी इस कॉम्बिनेशन की कफ सिरप है या जो सिरप कोल्ड के यूज में ली जाती हैं उसको 4 साल से कम उम्र के बच्चों को न दें। कॉम्बिनेशन है क्लोरफेनिरामिन मैलेट और फेनिलफेरिन का। थैंक यू।